इस गेम में बस शॉटगन से यूज नहीं करूँगा। उतरते ही मेरे सामने आ जाता है एक बंदा। देखिए इसे किल करते ही मुझे मिल जाती थॉमसन और एक शॉटगन। पर थॉमसन को यूज के नहीं है भाई, शॉर्ट रेंज में शॉटगन वो S12 के और लॉन्ग रेंज में AWM। कोई किसी को मार पाएगा कि नहीं भाई, नामुमकिन। यहाँ लूट करके नीचे जाता हूँ, नीचे मिलता है गोट चाचा। गोट चाचा को भी गोट चाचा को प्रेस करके जाएंगे अब हम गड्डी लेने। पेटी अब इसकी पेटी में से कुछ नहीं मिलता है। अब लूंगा मैं गाड़ी। साड़ा होता है सारी भाई। इसके लिए लाइक शेयर कमेंट तो बनता ही है भाई। तो जो नया हो उस चैनल पे वो सब्सक्राइब भी कर दे, बेल आइकन को ऑल पे कर दे।
पे शॉट गन ही होती है, लॉन्ग रेंज में तो काम ही नहीं करती भाई, वरना तो इसे भी मार देता मैं। क्या करूँगा, ना गेम प्ले था ये। यहाँ पे तो सांस, यहाँ पे सांस, क्या करूँ मैं। दो बंदे होते हैं भाई, इसका एक से आ जाता है, एक था ही आगे। मैं क्या कर सकता हूँ यार। यहाँ पर टीपी लेता हूँ, देखता हूँ कोई दिखता नहीं है, फिर देखो कौन कहाँ से आता है। अंदर जाता हूँ हेल्थ लगाने के लिए, वो नीचे आ जाते हैं, तब तक देखो क्या होता है। इसको मारने के चक्कर में पीछे से मैं मर जाता हूँ, देखो क्या होता है। बस पीछे वाला पता नहीं कहाँ पे होता है, कहाँ से दे देता है। पता ही नहीं पड़ा कहाँ से दी भाई, गेम खत्म। जिसको अच्छा लगा हो वो लाइक शेयर कमेंट करे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करे, और जो नया हो चैनल पर सब्सक्राइब करे।